हेलो आए तो नन्नू तो मरो जी रो रही है। काहे? 5 रन में 3 विकेट हो गया करके। किसका किसका? हेलो, क्या हुआ? पापा साहब एकदम आउट हो गया। तो तू काहे रो रही है रे? तू काहे रो रही है? रोहित शर्मा 1 रन बना के आउट हो गया, कोहली भी 1 रन बना के आउट हो गया। कोहली भी आउट हो गया। अरे अभी और पापा KL राहुल भी 1 रन बना के आउट हो गया। कौन? KL राहुल भी 1 रन बना के आउट हो गया। अभी सिर्फ 6 रन बचा है, सिर्फ 6 रन बचा है। 6 जने बचे हैं? नहीं, 6 रन बचे हैं। 6 रन बना है। और अभी कौन खेल रहा है? अरे ऋषभ पंत और दिनेश कार्तिक और ऋषभ पंत। हाँ बन जाएगा 240 रन का टारगेट है। बहुत कुत्ते पापा लोग। बहुत कुत्ते हैं। तो तू क्या रो रही है? बाबूजी आ रहे थे। हेलो, हाँ देख रहे हो उसको? अरे मनी देख कर इसीलिए खा रहे थे। और बाबू दादा करके खेल रहा है। अच्छा वो देख, सुनना ना। ठीक है, जीत जाएगा अभी खेल रहा है, जीत जाएगा। बोल रहा है। हेलो, हाँ जीत जाएगा। बाबा मम्मी तीनों बार मम्मी आउट करवाई। जब बोल रहे थे मम्मी अभी आउट हो जाएगा तो तुरंत आउट हो जा रहे थे। अरे रे मम्मी नहीं बोलेगी अब आउट करके बनाएंगे रन बोलेगी, ठीक है? मम्मी की बोल रही थी कि अच्छा हुआ आउट हो गया करके। अरे नहीं बोलेगी अब ना। चल मत रो बेटा, मत रो, ठीक है? बनाएगा नहीं पहले गए हैं? कुछ नहीं। चलो ठीक है। हाँ रोना नहीं बेटा, है? हाँ जीतेगा इंडिया जीतेगा। चलो ठीक है। ओके बेटा, चल तू देखा ना। कोई बात नहीं चल, है? हाँ रोना नहीं बेटा ना।